थे। अभी इसको मैं कपड़ों को ये एक साइड पे किया, इसको चलाता हूँ, यानी कि वो एक किस्म का भारी एक साइड पे हो गया, एक साइड पे अनबैलेंस हो गया। अनबैलेंस हो गया। क्योंकि देखा ड्रम निकाला तो 4 निशान थे। वो भी चाहिए तो बस खोल के दरमियान कर दिया जाए। अगर सूट एक जैसे ये देखें अभी सारे लोन के ही हैं, एक जैसी कॉटन लोन एक ही चीज है। इतनी महंगी मशीन बनाई है तो एक क्या ड्रामा है, कोई ऐसी चीजें देखनी चाहिए। नहीं वो ये तो क्या होगा, वो जो मिक्स है ना उसके लिए फ्रंट लोड बेस्ट है। उसमें जो हम कंबल भी आप धो सकते हैं इजी आराम से, जिसकी आप पहले वीडियो देख सकते थे। लॉन्ड्री में सारी वही यूज हो रही है जो जैसे यूज होता है वो हैवी है ना। ये तो नॉर्मल है, आपने सुबह कपड़े पहने शाम को उतार दिए, या 1-2 दिन नॉर्मल पसीने की स्मेल के लिए इसमें धो लें, इसी वॉश के लिए। मतलब जब भी आवाज करनी शुरू हो जाए उसको बैलेंस का इशू है, कपड़े अनबैलेंस पड़े। पता है जब ये स्पिन पे घूमता है भारी कपड़ा एक साइड पे हो जाता है, हल्का एक साइड पे, वो ऐसे पेड़ा सा बन जाता है, तो फिर टकराता है। हाँ।